तेरी मां दी लुल्ली वाला खोल ले जा। खींच लुल्ली है। अस्सलाम वालेकुम तमाम व्यूवर, जैसा कि आप जानते हैं संजीलियाँ वाली सिटी में मैच हो रहा है। दो टीमें लाइन अप हो चुकी हैं जो कि भाई नदीम आसिफ नदीम साहब का इस्तकबाल करने के लिए। और आज बहुत ही बड़ा नामवर शायर जनाब कासिम कालूवाना भी तशरीफ़ लेकर आए हुए हैं। देखें माशाल्लाह बहुत ही प्यारा व्यू है। अवाम भी भाव आई हुई है, भाव होता एक तो पहली साइड तो भाव लाइटा तो पर आवाम नहीं दिसती, बहु आवाम आई हुई ने। उत्तम बुजुर्ग बैठन बारा विखावने नहीं। रोड़ी जी क्या हमारी मैंने पता नहीं पिछले पास